नमस्कार। आप सभी का हमारे YouTube चैनल संदीप चौहान में स्वागत है। आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो मेन पॉइंट है हेजिटेशन। भाई यूपीएसआई क्लर्क और अकाउंट वाले बच्चों ध्यान रखो, आपका एग्जाम सेंटर पर जाते समय हेजिटेशन होती है। भाई आप तो जब टाइपिंग करनी है तो टाइपिंग के समय कैसे हेजिटेशन दूर करें। सबसे बड़ी बात तो ये है, पहले अपने दिमाग से ये निकाल लो कि अभी डीबीपीएसटी, भाई डीबीपीएसटी नहीं हुआ तो क्या हुआ। सबसे पहले आप तो ध्यान देना है टाइपिंग पर, और टाइपिंग पर कैसे ध्यान देना है, हेजिटेशन कैसे दूर करे। भाई हेजिटेशन का एक ही रास्ता है, पहला माहौल बनाओ। बात समझ रहे हो, मेरी बात समझो। सबसे पहले यदि आप घर में टाइपिंग करते हो, घर पर टाइपिंग कर रहे हो तो इसे बंद करो। इसके साथ साथ एक सेंटर ज्वाइन कर लो, और सेंटर ज्वाइन करने के बाद जो 60 वाले बच्चे हैं उनके साथ कंपटीशन करो। भाई अगर 60 वाला बच्चा है आपके, अगर आपकी स्पीड आ रही है 30 हिंदी, इंग्लिश 35, भाई भूल जाओ, सलेक्शन नहीं होता किसी भी कीमत पर। 30-35 की स्पीड आ रही है, कुछ नहीं होता। मैं आपको डिमोटिवेट नहीं किया हूं, मैं पहले आपको खबर किया हूं, पहली बताया हूं, वहां टाइपिंग नहीं निकलेगी। आप तो जो स्पीड लानी है वो लानी है 50 और 50। जब आपकी यहाँ पर 50 आईडी वहां 50 आईडी, तो भाई सबसे पहले हेजिटेशन की बात बताया हूं मैं। हेजिटेशन घर पर टाइपिंग कर रहे हो तो ये सेंटर ज्वाइन कर लो, सेंटर ज्वाइन करो और अपने साथ वाले से कंपटीशन करो। भाई डेली जब तुम ऐसा करोगे, नियम बनाओगे, जब तुम डेली नियम बनाओगे, 2 या 3 जने मिलकर टाइपिंग टेस्ट करोगे, तो भाई या तो जेआर टाइपिंग पर रही हो या किसी सॉफ्टवेयर पर रही हो। भाई जब तुम कंपटीशन करोगे तो एक बच्चे की आदि 25, 80, 30, 80, 35। भाई 25 वाला जो है वो 35 वाले को देखेगा। जब ऑटोमेटिकली आपकी स्पीड बढ़ जाएगी, जब डेली कंपटीशन करोगे तो अपने आप दबाव आएगा, और दबाव आएगा तो जो आपके अंदर की हेजिटेशन है ये दूर हो जाती। अच्छा, दूसरी बात मैं बता दूं, कई बार बच्चे क्या होते हैं, आप टाइपिंग कर रहे हैं, टाइपिंग करते समय आपके पीछे कोई आ जाए, भाई टाइपिंग कर रहे हैं आपके पीछे कोई आ जाए तो आपकी स्पीड ऑटोमेटिक स्लो हो जाती है। भाई इसका सबसे बड़ा रीजन यही है कि आप जो है कंपटीशन में नहीं बैठे हो, आप तो बस ऐसी टाइपिंग करते हो अपने घर पर। ऐसा नहीं करना है, आप तो ऐसी फीलिंग आनी चाहिए, ऐसा एनवायरनमेंट बनना चाहिए कि जो आपकी टाइपिंग ऐसा याद है कि हम टाइपिंग हॉल में बैठे हैं, एग्जाम हॉल में बैठे हैं। तो आप तो क्या रहना है, जो टाइपिंग करनी है वो कम से कम 2 या 3 बच्चों का एनवायरनमेंट मिलना चाहिए। और ऐसा नहीं कि टाइपिंग सेंटर पर चले गए और टाइपिंग सेंटर पर जाने के बाद बस अपनी टाइपिंग कर जाए, नहीं, अपने साथ वालों के साथ कंपटीशन करो। भाई कितनी स्पीड आ रही है तेरी कितनी स्पीड आ रही है। भाई ऐसी ही मनोबल बढ़ता है और हेजिटेशन भी ऐसी दूर होती है। ये मत सोचो कि सबसे बड़ा डर तो यही है, जब एग्जाम हॉल में जाओगे ना, तो मैं सही बताया हूँ, कोई टाइपिंग नहीं निकाल पाता 30-35 वाला। अगर आपकी स्पीड 45-50 आ रही है, 50 आ रही है, तो आप टाइपिंग की स्पीड निकाल दो रे। 30-35 वाले भूल जाओ। भाई सबसे अच्छी जॉब है एएसआईडी, इससे हल्का पेपर नहीं आता किसी का भी। ऐसी सेम कंप्यूटर ऑपरेटर में हुआ था। भाई आप तो फ्री की जॉब मिल रही है। तो मैं आपको बता दूं, हेजिटेशन का सबसे बड़ा जो है, जब एग्जाम हॉल में जाओगे तो अंदर से जो दिल है ये कांपने लगता है, हाथ हिलने लगते हैं। क्यों? क्योंकि आपने तभी टाइपिंग तो ही नहीं साथ में किसी थे। तो सबसे बड़ा यही रीजन है कि आपके हाथ हिलन दे, वहां पे दिल में ऐसा आ जैसे कि आप हिंडोले में से ऊपर से नीचे तो आते हैं ना, सेम वही वाली फीलिंग आती। तो आपको मैं बता दूं, हेजिटेशन तो दूर करने दीजिए, टाइपिंग टेस्ट हो, साथ में न्यूज़पेपर से भी टाइपिंग करो, साथ में हो सकता है तो अपने
भाई बहनों तो अटवार दे दो और अटवार से कहो कि हमें बोलें, हम उनका जो सुना हुआ शब्द है वो लिखो। भाई सबसे पहले हम जो बता रहे हैं आपको, अपने भाई बहन को जो भी है घर पर उनको एक अटवार दे दो और उनसे कहो तुम शब्द बोलो। भाई थोड़े भारी भारी शब्द बोलो। भारी भारी शब्द बोलने के बाद आपको पता चल जाएगा कि मैं लिख पाया हूं या नहीं लिख पाया हूं। अच्छा दूसरी बात बता दूं, 2 या 3 जने टाइपिंग टेस्ट दो साथ में, और टाइपिंग टेस्ट में अगर आपकी स्पीड कम आ रही है तो अगली बार तुम देखना 2-3 दिन के अंदर आपकी स्पीड बढ़ेगी। क्यों? दबाव आएगा आपके पास। तो मैं यही बताया हूं, हेजिटेशन तो दूर करने चाहिए। टाइपिंग टेस्ट डालो 2-4 बच्चों के साथ और माहौल बनाओ। भाई जब आपका माहौल बनेगा तो आपकी ऐसा फीलिंग आनी चाहिए जैसे एग्जाम हॉल में बैठे हैं। भाई चले जाते हो मुंह उठाते हैं, भाई आपने वहां पर उस पर क्या बोलते हैं टाइपिंग टर्न है, और ना किसी से बोलते ना चालते, भैया बोलो चालो टाइपिंग टेस्ट दाओ, और जब भी आप टाइपिंग टेस्ट में क्वालिफाइड हो सकते हो, ना अन्यथा नहीं होंगे। भाई आप अब भी बताया हूं 30-35 वाले भूल जाओ, 30-35 वालों को कुछ नहीं होना है। वहां आपकी स्पीड 45-50 आनी चाहिए, जब ही हो पाएगा। और 45-50 के बाद आपका कॉन्फिडेंस लेवल मैं बताया हूं, लिखते रहा हूं, जो आपका कॉन्फिडेंस लेवल है वो आपका बढ़ जाएगा। और जब आपके अंदर कॉन्फिडेंस आना चालू हो जाएगा तो उसके बाद आपका नंबर कोई काटने वाला नहीं है। पर ध्यान रखना एक चीज, टाइपिंग देते समय या टाइपिंग से 2 दिन पहले टाइपिंग छोड़ देनी है। टाइपिंग टेस्ट से पहले 2 दिन पहले अपने हाथों को रिलैक्स दे देना, पता चला वहां टाइपिंग ना हो गए। 2 दिन पहले टाइपिंग छोड़ देना और टाइपिंग करनी है 2 दिन पहले तक। अच्छा, और उसके अलावा मैं बता दूं, मेन रोल जो है वो है साथ में टाइपिंग करने का, एनवायरमेंट का। एनवायरमेंट बना लो अपना, साथ में टाइपिंग करो और स्पीड बढ़ाओ। ऐसा नहीं कि अपने अकेले टाइपिंग करते आओ, उससे कुछ नहीं होने वाला है। तो आज मैं जो चर्चा लाया था वो हेजिटेशन के ऊपर लाया था। तो हेजिटेशन कैसे डाले? हेजिटेशन जब भी निकल पा रहा जब आपकी बेइज्जती होगी, 4 बच्चों के साथ आपकी बेइज्जती होगी कि तुम्हारी स्पीड नहीं आ रही है, तो जब भी आप सफल हो पाओगे, अन्यथा नहीं हो पाओगे सफल। तो आज हेजिटेशन पे हमने बताया कि टाइपिंग के सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है अपना एनवायरनमेंट बनाओ। यदि एनवायरनमेंट बन गया आपका, 3-4 आदमियों के साथ, 3-4 बच्चों के साथ टाइपिंग टेस्ट दे हो आप, तो आप कर पाओगे, अन्यथा वहां पर नहीं होती टाइपिंग। मैं आप तो डिमोटिवेट नहीं रहा हूं, पर आप तो बताया हूं ऐसे करो, प्लान के साथ चलो, स्ट्रेटजी के साथ चलो, जब यह हो सकता है टाइपिंग, अन्यथा नहीं। बहुत अच्छी जॉब है, अभी भी बताया हूं, बहुत अच्छी जॉब है, इतनी फ्री में जॉब मिल रही है, इतना हल्का पेपर किसी भी उसका नहीं आता कॉम्पिटिशन का। तो आज की वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।